सरोज जी आपके लिए बहुत ही प्यारा शायरी है, जरा ध्यान से सुनिएगा। मेरे जीने के लिए तेरा अरमान ही काफी है सरोज जी, कि मेरे जीने के लिए तेरा अरमान ही काफी है। दिल की कलम से लिखी ये दास्तान ही काफी है, ये दास्तान ही काफी है। तीर तलवार की क्या जरूरत है तुझे है हसीन, कि तीर तलवार की क्या जरूरत है तुझे ए हसीन। कत्ल करने के लिए तेरी मुस्कान ही काफी है, मुस्कान ही काफी है।